तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रहमान ऑटोस। उम्मीद है सब भाई खैर खरीद से होंगे। अल्लाह ताला आपको खैर खरीद से रखे। ये हमारे पास गाड़ी है, ये निसान पेट्रोल। गाड़ी में मसला ये है कि गाड़ी मिसफायर करती है। जब भी हम किसी इशारे पे या कहीं भी ब्रेक लगाते हैं, ब्रेकर पे स्लो करते हैं गाड़ी, तो गाड़ी बंद हो जाती है। उसके बाद गाड़ी में मिसफायर है। सबसे पहले इसको लगाया स्कैनर, ये देखें। अभी इसको रीड करते हैं। रीड करने के बाद हेल्थ रिपोर्ट मारते हैं, चेक करते हैं कि किस चीज़ का कोड आ रहा है। अभी भी ये गाड़ी फील हो रहा है। सम टाइम ऐसा मिसफायर होता है, तो इसको चेक करते हैं किस किस चीज़ का कोड आ रहा है। जब तक ये रीड होता है मैं आपको पीछे सलेंसर की तरफ लेके जाता हूँ। पीछे से चेक करते हैं कि ये देखें, ये गाड़ी है निसान पेट्रोल। तो मिसफायर है बहुत कम है। अभी हमारा ये स्कैनर से रीड हो रहा है। एक दफ़ा रीड हो जाए तो उसके बाद फिर चेक करते हैं कि क्या फॉल्ट है। स्कैनर में कोई फॉल्ट आ रहा है। समटाइम ऐसा होता है कि स्कैनर में फॉल्ट नहीं आ रहा होता है, गाड़ी में फॉल्ट होता है, लेकिन स्कैनर में कुछ भी नहीं आ रहा होता। तो फिर हमें लाइव डाटा ओपन करना पड़ता है। लाइव डाटा ओपन करके इसमें जाना पड़ता है कि कौन सा सिलेंडर मिसफायर कर रहा है। तो एक दफ़ा स्कैन हो जाए। आज नेट कुछ स्लो हुआ, नेट स्लो होने की वजह से बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है सिस्टम। तकरीबन इसको 5 मिनट लग जाएंगे। 5 मिनट के बाद जाके ये कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ थिंकटैक की, और थिंकटैक का ही सॉफ्टवेयर है। ये थिंकटैक की डिवाइस है हमारे पास। ये देखें, ये देखें गाड़ी स्टार्ट है। सम टाइम आरपीएम अप हो जाता है, नीडल अप चली जाती है, सम टाइम ऊपर हो जाती है, सम टाइम नीचे हो जाती है। ये देखो, आरपीएम भी फ्लक्चुएट करता है। उसके बाद वो भी होता है, मिसफायर भी हो रहा है पीछे से। तो रीड हो गया, रीड हो रहा है। वो कहता है जी इसी यू नो फॉल्ट कोड, यानी कि इसके इंजन के अंदर कोई भी कोड नहीं आ रहा है। तो एक दफ़ा कंप्लीट रीड हो जाए, रीड होने के बाद हम इसका लाइव डाटा ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद हम चेक करते हैं कौन सा सिलेंडर मिसफायर कर रहा है। ये देखें, हमारी कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया। तो हम सबसे पहले जाते हैं इसके ECU में। ECU किधर गए? ये आ गया ECU। इसमें जाते हैं। इसमें जाने के बाद 267, 11 और 11, 12 दो मॉडल आ रहे हैं। तो ये जापानीज़ मॉडल है। जी, ओके जी। फ्यूल टेस्टर, ला उधर आगे रख दे किधर नहीं। ओ लाला,
ये देखें, ये हमने लाइव डाटा ओपन कर लिया है। ऑल सिलेंडर, फैन एसी, ऑटो सेंसर, बैंक 1, बैंक 2, इंजन 1 2 3 4 5 6, throttle sensor 1, vehicle speed sensor, fuel pump, relay, fan, engine speed, brake position sensor, auto sensor, bank 1 off, bank 2 off, सेंसर 1 2 ओपन है, सेंसर 2 ऑफ है। अब आ जाओ सिलेंडर पे, 6 1 और 2 सिलेंडर हमारे मिस फायर कर रहे हैं। ये वाले हमारे 2 सिलेंडर मिस फायर कर रहे हैं, ये भी मिस फायर कर रहा है। 3 सिलेंडर हमारे मिस फायर कर रहे हैं। ये जो 00 रीडिंग आ रही है 00, ये सही है। और ये जो हमारी समटाइम रीडिंग हो जाती है, ये मिस फायर कर रहे हैं और ये प्रॉपर मिस फायर कर रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये प्रॉपर मिस फायर कर रहा है। तो थ्रोटल 00 है, TPS सही है बिल्कुल, TPS B1 भी सही है, व्हीकल स्पीड 0 है। ओके, व्हीकल हमारी गाड़ी खड़ी है तो व्हीकल स्पीड 0 है। तो अब हमें कौन सा सिलेंडर खोलना पड़ेगा? हमें बैंक 2 का सिलेंडर नंबर 2 ओपन करना पड़ेगा, बैंक 1 का सिलेंडर नंबर 2 ओपन करना पड़ेगा। बैंक 1 का सिलेंडर नंबर 2 हम खोलते हैं और बैंक 2 का भी सिलेंडर नंबर 2 खोलते हैं। ये हमारे आ गए। हाँ बस, तो ये हमारी रीडिंग थी। तो इधर मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ। स्टॉप करने के बाद फिर मैं वो करता हूँ, इसको चेक कि हमारे कौन कौन से प्लग ख़राब हैं। तो इसको इधर करते हैं बंद करने के बाद वीडियो को इधर स्टॉप करके गाड़ी को बंद करते हैं। तो मैं लेके जाता हूँ आपको आगे। ये आ गया हमारा इंजन, ये गाड़ी के अंदर इंजन लगा हुआ है। ये इसका, ये बैंक 1 है और ये बैंक 2 है। तो बैंक 1 का सिलेंडर 2 ओपन करना है, ये वाला। ये अभी मैं ओपन करता हूँ, इसका प्लग खोल के चेक करते हैं। वीडियो को स्टॉप करके मैं इसका प्लग ओपन कर लूँ। ये देखें, ये मैंने इसका कॉइल ओपन की है, प्लग ओपन किया है। तो प्लग पे ऑयल आया हुआ है सारा, ये नज़र आ रहा होगा। प्लग पे सारा ऑयल आने की वजह से हमारी गाड़ी मिसफायर करती है। एक मसला ये, और दूसरा मसला ये है कि हमारी ये कॉइल लीक है। ये हमारी कॉइल है, कॉइल का होल्डर है, ये होल्डर हमारा लीक है। यानी कि ये हमारी कॉइल है जो ये शॉर्ट हो रही है। ये देखें, ये कॉइल हमारी शॉर्ट हो रही है। ये आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा।
ये कॉइल हमारी ऐसे करके देखें तो इस जगह से ये देखें, ये हमारी कॉइल शॉर्ट हो रही है। एक ये मसला हो गया। उसके बाद हमारा जो प्लग है वो भी उस पर ऑयल आया हुआ है। वो क्यों आया है कि हमारी कॉइल शॉर्ट होने की वजह से हमारे प्लग पे ऑयल आ गया है। तो हमारे प्लग पे जब बहुत ज़्यादा ऑयल आएगा, दो वजह से आता है। अगर तो इंजन ख़राब होगा तब आएगा, या हमारी प्लग ख़राब होगा तब, या हमारी कॉइल शॉर्ट हो जाएगी तो फिर भी नमी नमी सी आ जाती है। ये देखें, ये ऑयल सा आया हुआ है ये सारा। तो अभी दूसरी साइड पे जाते हैं, उस साइड का भी प्लग ओपन करके चेक करते हैं। ये देखें, ये बैंक 2 आ गया हमारा, बैंक 2 आ गया हमारा। तो एक मिनट, हमारे कैमरे की लाइट का पता नहीं क्या हुआ। ये हमारा बैंक 2 आ गया। बैंक 2 का हमारा ये प्लग है। ये हमारा प्लग बिल्कुल सही है, सही काम कर रहा है, कोई इशू नहीं है इसमें। इसका भी क्या है कि इसकी भी कॉइल ख़राब है, कॉइल मिसफायर कर रही है। कॉइल इसकी भी ये देखें, ये लीक है, कॉइल लीक है। कॉइल लीक होने की वजह से मिसफायर कर रही है। तो अब हम इसकी कॉइलें नहीं चेंज करेंगे, कॉइलें नहीं चेंज करेंगे। इस निसान गाड़ी में ये कॉइल की ये चीज़ नहीं मिल जाती है। इसके अंदर एक फ्यूज़ लगा हुआ होता है। ये कॉइल हमारी बिल्कुल सही काम कर रही होती है, इसके अंदर एक फ्यूज़ लगा हुआ होता है। मैं आपको वो भी फ्यूज़ भी चेक करवाता हूँ। इधर इसको रख के ये देखें, ये मैंने खोल लिया, ये हमारी कॉइल आ गई। ये हमारी कॉइल के अंदर ये देखें, ये फ्यूज़ लगा हुआ है। तो ऐसा होता है कि अक्सर ये फ्यूज़ काम करना छोड़ जाता है। जब ये फ्यूज़ काम करना छोड़ जाएगा, जब ये फ्यूज़ काम करना छोड़ जाएगा तो हमारी कॉइल है जो वो काम नहीं करेगी। जबकि ये वाली हमारी कॉइल काम कर रही होती है, हमारा प्लग काम नहीं करेगा। तो हमारा प्लग क्यों नहीं काम करेगा? हमारा फ्यूज़ काम करना छोड़ जाएगा। तो ये देखें, ये इसके अंदर एक स्प्रिंग लगा हुआ होता है। ये स्प्रिंग, ये फ्यूज़ हमारी जब भी कॉइल लीक हो रही हो तो हमने सिर्फ इस चीज़ को चेंज करना है, इस बूट को, इस कवर को, इस कॉइल होल्डर को। ये हमारा कॉइल होल्डर है, हमने इसी कॉइल होल्डर को चेंज करना है। और सबसे पहले हमने ये फ्यूज़ चेक करना है, ठीक है। तो उसके बाद मल्टीमीटर सेट करके बीप पे ये पंप बंद हो जाए, पंप का शोर आ रहा है तो मैं फिर ये फ्यूज़ चेक करके बताता हूँ। ये मैंने मल्टीमीटर बीफ पे सेट कर लिया। ये देखें, ये मल्टीमीटर बीफ पे सेट हो गया। अगर हमारा ये फ्यूज़ ख़राब होगा तो ये हमारा बीफ नहीं आएगा। ये देखें, ये हमारा फ्यूज़ ख़राब है तो ये बीफ नहीं आएगा। ये देखें, ये हमारा स्प्रिंग है ना, ये देखें, ये हमारा स्प्रिंग है, इस पर बीफ आएगा क्योंकि हमारा स्प्रिंग सही है बिल्कुल। ये हमारा फ्यूज़ ख़राब है तो इस वजह से इस पर बीफ नहीं आएगा। हमारा फ्यूज़ सही नहीं है तो हम सिर्फ फ्यूज़ चेंज करते हैं तो इंशाल्लाह हमारी कॉइल बिल्कुल ओके हो जाएगी, कॉइल काम करने लग जाएगी। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। अभी हम फ्यूज़ चेंज करते हैं। फ्यूज़ चेंज करने के बाद हम कॉइल में फ़िक्स करके लगाते हैं। वीडियो बहुत लंबी हो गई है तो इस वजह से गाड़ी हमारी इंशाल्लाह बिल्कुल ओके हो जाएगी, कोई मिसफायर नहीं आएगा। तो एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये गाड़ी है निसान की। हर गाड़ी में कॉइल, जिसमें भी ये वाली कॉइल लगी होगी उसके अंदर 100% फ्यूज़ होगा। आपने फ्यूज़ लाजमी चेक करना है, इस फ्यूज़ को लाजमी चेक करना है। उसके बाद आपने कॉइल चेंज करने का सोचना है।